जब आप छींक मारते हैं तब आपकी नाक से एयर और स्नो टर्टल निकलता है, जिसकी स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे होती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि छींकते समय आपका सिर रोलर कोस्टर से भी अधिक जोर से पीछे की ओर गिरता है। छींकने का विश्व रिकॉर्ड 12 वर्षीय ब्रिटिश लड़की डोना ग्रिफिथ्स के नाम है, जिसने लगातार 10 लाख बार छींक मारा था। अगर आपको तेज रोशनी पर चलते समय छींक आती है तो उसको फोटिक स्नीजिंग कहते हैं और 4 में से एक व्यक्ति फोटिक स्नीज से अफेक्टेड है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करें।